जय श्री राम दोस्तों। आपने हनुमान जी का एक बहुत प्रसिद्ध नाम जो कि बजरंगबली है वो तो सुना ही होगा। क्या आपको बजरंगबली का मतलब है? चलिए मैं बताता हूँ इस शॉर्ट्स में कि बजरंगबली का क्या मतलब होता है। वज्र मतलब होता है कठोर आकाशीय हथियार जैसे कि इंद्र का वज्र, और अंग का मतलब होता है शरीर। तो बजरंग का मतलब हो गया कठोर शरीर वाला, वज्र समान शरीर वाला, और बली का मतलब होता है अत्यंत बलशाली। मतलब बजरंग बली का मतलब हो गया कठोर शरीर वाला, वज्र समान शरीर वाला, अत्यंत शक्तिशाली। और हनुमान जी ने अपने इस वज्र समान शरीर से संजीवनी पर्वत तक को उठा लिया था जब वो संजीवनी बूटी की तलाश में गए थे लक्ष्मण जी के लिए।